आप लोग देख सकते हो इधर हाइड्रा से वायर हाइट किया है और अपना गाड़ी देखो इधर से जा रहा है। देखो कितना आराम आराम से अब ये गाड़ी पास होगा। देख सकते हो कितना बड़ा जब है, देख सकते हो, देख सकते हो। इधर आगे भी गाड़ी चला गया और अपना गाड़ी अभी पास हो रहा है। ये वायर लाइन हाइड्रा से उठा के रख दिया, आराम आराम से पास हो रहा है। आप लोग लाइक करो एंड सब्सक्राइब करो चैनल। देख सकते हो आराम आराम से जा रहा है। इधर इधर पीछे से भी धक्का मार रहा है, देखो।